मानवता की गुहार। केरल में एक हथिनी की जिस तरह दर्दनाक मौत हुई है, उससे न केवल कानून व्यवस्था बल्कि मानवीयता पर भी सवाल खड़े हो गए हैं। अब जब भारी विरोध और आलोचना के बाद इस हत्या के दोषियों की गिरफ्तारी शुरू हो गई है, तब हमें पशु क्रूरता निवारण की दिशा में हर हल्का स्वागत करना चाहिए। गांधी जी ने स्पष्ट इशारा किया था कि आपकी सभ्यता की परख इस बात से होगी कि आप अपने परिवारों के साथ कैसा व्यवहार करते हैं। लेकिन पता यह लगा है कि फल में छिपाकर पशुओं को बारूद या पटाखे खिला देना नई बात नहीं है। चुपचाप ना जाने कितने पशु मार दिए गए होंगे। वहीं गर्भवती हथिनी भी बारूद वाला अनानास खाकर वहीं मारी जाती, तो यह खबर देश दुनिया में सुर्खियां नहीं बनती। शायद अब तक ऐसा ही होता आया होगा। पर वर्षों से चल रहे इस अत्याचार का घड़ा शायद भर गया था। निर्दोष बेजुबानों की पीड़ा तब दूर तलक गई, जब उस बुरी तरह घायल हथिनी ने 3 दिन पानी में खड़े होकर लगभग सत्याग्रह किया। हथिनी अकेली नहीं थी, उसके पेट में शिशु था। यह एक ऐसा घटनाक्रम है जो दशकों तक याद रखा जाएगा और संवेदनशील लोगों को रुलाता रहेगा। आम तौर पर घायल होने के बाद जानवर आक्रामक हो जाते हैं, लेकिन वह हथिनी आक्रामक नहीं हुई। असह्य वेदना से बचने के लिए और शायद अपने घर की चिंता में वह पानी की गोद में जा खड़ी हुई। काश उसे तुरंत पानी से बाहर निकाल लिया जाता और उसका हर संभव इलाज हो पाता, तो मानवता शर्मसार नहीं हो रही होती। दोषियों को कतई माफ ना किया जाए, साथ ही अपनी फसलों को बचाने के इस बारूदी तरीके पर भी पूरी कड़ाई से रोक लगनी चाहिए। अभी भी पशुओं के साथ होने वाली क्रूरता को रोकने के लिए जो कानून है, वे शायद अपर्याप्त हैं और उन्हें लागू करने में सरकारी एजेंसियों की कोई खास रुचि नहीं है। ऐसी घटनाओं से निपटने के लिए केरल सरकार को अपने स्तर पर पूरे इंतजाम करने होंगे। केरल की व्यापक छवि में हाथियों की अपनी गरिमामय उपस्थिति है। इसी प्रेम भाव के विकास के लिए पूरे राज्य में काम होने चाहिए। केरल या उसके किसी जिले या किसी समुदाय के खिलाफ नफरत की राजनीति समस्या का निदान नहीं है, लेकिन यह विवाद जिस तरह से बढ़ रहा है, उससे लगता है यह सड़क कोर्ट से विधानसभा तक गरमाएगा। अतः पशुओं के अधिकारों के लिए सक्रिय लोगों को पूरी सावधानी और संयम से स्थायी समाधान की ओर बढ़ना होगा, तभी वे लक्ष्य तक पहुंचेंगे। वैसे हाथियों के प्रति क्रूरता केवल केरल की समस्या नहीं है। छत्तीसगढ़, कर्नाटक, महाराष्ट्र, झारखंड, ओडिशा, पूर्वोत्तर से भी शिकायतें आती रहती हैं। इन हाथियों को जंगल से बाहर न आना पड़े, इसके प्रबंध बार बार चर्चा व सिफारिश के बावजूद नहीं हो रहे हैं। कई बार चर्चा हुई है कि हाथियों के लिए जंगलों में फलदार पेड़ों के गलियारे होने चाहिए, ताकि उनकी जरूरत वहीं पूरी हो जाए। अब समय आ गया है जब हाथी ही नहीं, तमाम वन्य जीवों पशुओं को तरह तरह से मारने की प्रवृत्ति पर अंकुश लगना चाहिए। तभी अपार पीड़ा से लाचार उस हथिनी का जल सत्याग्रह सफल होगा और हम अपने हृदय में मानव होने का तार्किक गर्व सहेज सकेंगे। जून का महीना और पर्यावरण की बात ना हो, ऐसा संभव हो ही नहीं सकता और होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि प्रतिवर्ष 5 जून को हम विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं। पर्यावरण दिवस मनाने का प्रारंभ 5 जून 1972 से हुआ और तब से हम प्रतिवर्ष यह दिवस मनाते आ रहे हैं।
यानी शुक्रवार को इसे मनाया गया। इस दिवस में विभिन्न कार्यक्रमों, गोष्ठियों, सेमिनारों, शिविरों आदि के द्वारा पर्यावरणविद विकसित व विकासशील देशों को चेतावनी देते आ रहे हैं कि पर्यावरण की सुरक्षा के लिए वे कोई भी ऐसा कार्य न करें जिससे पर्यावरण को क्षति नहीं पहुँचे। लेकिन क्या हम आप इस चेतावनी पर अमल कर रहे हैं? शायद नहीं। वनों की अंधाधुंध कटाई बिना रुके गति पर है। प्राकृतिक वैभव व हरियाली से भरे पर्वतों पर भी कंक्रीट के मकान निरंतर बन रहे हैं। आज से लगभग 1.5 करोड़ वर्ष पूर्व पृथ्वी पर हरे भरे जंगल, झरझर बहते झरनों, कल कल करती नदियों, कलरव करते पक्षी और विशुद्ध प्राण वायु देने वाले वातावरण के बीच मानव जाति का उद्भव हुआ था। कितना मनोरम रहा होगा उन दिनों का वातावरण, पर समय के प्रवाह में आज सब कुछ बदल गया। आज पर्यावरण दौड़ के साथ साथ हमारा पर्यावरण भी विनाश की ओर बढ़ता ही जा रहा है। वैज्ञानिकों के अनुसार ग्लोबल वार्मिंग के घर से धरती की जलवायु में बदलाव आएंगे। कहीं सूखे तो कहीं बाढ़ की स्थिति उत्पन्न होगी। वर्षा में कमी आएगी जिससे कृषि प्रभावित होगी। वन क्षेत्र तेजी से घटेगा जिससे जैव विविधता का भी ह्रास होगा। बीमारियां बढ़ेंगी। ग्लोबल वार्मिंग और ओजोन परत के विनाश की सार्वभौमिक समस्याओं के अलावा पर्यावरण पर प्रदूषण रूपी राक्षस का हमला और भी कई तरह से चल रहा है। इसका नतीजा हमें वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण आदि के रूप में देखने को मिल रहा है। वायु प्रदूषण के लिए औद्योगिक कल कारखानों, ताप बिजली घर, वाहन तथा औद्योगिक भट्टियां आदि प्रमुख रूप से दोषी हैं। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती मात्रा निस्संदेह चिंता का विषय है। इसको नियंत्रित करने के लिए ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा आदि का प्रयोग हमें धीरे धीरे बढ़ाना होगा। पेट्रोल की जगह एलपीजी एवं सीएनजी जैसे स्वच्छ ईंधन आदि का इस्तेमाल करके भी वायु प्रदूषण से काफी राहत पाई जा सकती है। वायु प्रदूषण के साथ जल प्रदूषण की समस्या भी विकट रूप धारण करती जा रही है। रसायन, वस्त्र, कागज, पॉलीथीन, पेट्रोरसायन, चीनी, धातु, दवाओं और उर्वरकों के कारखानों के कारण नदियों में खतरनाक रसायन जाकर मिल रहे हैं। बड़े उद्योगों से निकला अपशिष्ट और वही खाद भी जल को संदूषित करता है। रासायनिक उर्वरक, कीटनाशी रसायन भी जल प्रदूषण का कारण बनते हैं। नदियों के प्रदूषित होने से उनके किनारे स्थित कुओं आदि का पानी भी प्रदूषित हो जाता है। ऐसे प्रदूषित जल का उपयोग करने से लोग जानलेवा बीमारियों का शिकार बनते हैं। अनुमान है कि विकासशील देशों की लगभग आधी आबादी जल प्रदूषण के कारण अनेक रोगों की चपेट में है। ऐसे जल में कृमि, अमीबा, जीवाणु और विषाणु आदि अधिकता में पाए जाते हैं जो शरीर तंत्र को बुरी तरह प्रभावित करके अनेक रोग जैसे पेट विकार, चर्म रोग, हैजा, गैस्ट्रोएंटेराइटिस, टाइफाइड आदि को जन्म देते हैं। वायु, ध्वनि तथा जल प्रदूषण के अलावा कचरे तथा रेडियोधर्मी पदार्थों से उत्पन्न प्रदूषण भी एक भयंकर पर्यावरणीय समस्या का रूप धारण करता जा रहा है। सचमुच प्रदूषण का बढ़ता खर पर्यावरण के लिए विनाशक होता जा रहा है, जिसके परिणाम स्वरूप मानव का अस्तित्व ही अब संकट में पड़ गया है। आज आवश्यकता है ऐसे विकास की जिससे पर्यावरण को क्षति न पहुँचे। ऐसे विनाशहीन या स्थायी विकास से ही अंततः मानव कल्याण संभव है। पूरी पृथ्वी के पर्यावरण संरक्षण को लेकर हमें देर सवेर एक समग्र दृष्टि का विकास करना ही होगा। तभी हमारा परिवेश और पर्यावरण सुरक्षित रह सकेगा।